वेलकम टू गाइस न्यू एपिसोड ऑफ शाह बाइकर्स एंड ये चलते हैं आज के रिकॉर्डिंग के लिए। तो आज का वीडियो शूट करने के लिए पूरी तरह रेडी हैं। आई होप कि आवाज़ बिल्कुल अच्छी वाली आ रही होगी सबको, कि आज हम लोग जा रहे हैं दिल्ली से बुलंदशहर तक के लिए। ठीक है, मे भी आप में से काफ़ी लोग बुलंदशहर को जानते होंगे और अच्छी तरह रिप्रेजेंट भी करते होंगे। तो आज हम लोग जा रहे हैं एक सोलो राइड करते हुए। 2 घंटे का सफ़र है यहाँ से बुलंदशहर। मतलब छोटी सी राइड है खाली। बेस मेनली रीज़न ये है कि यार कल फेस्टिवल भी है और साथ ही साथ हम लोग सोच रहे थे कि सबसे मिल भी लिया जाएगा इसी बहाने। करीबन यहाँ से जो रास्ता दिखाया जा रहा है गूगल पे, वो है 2 घंटे 18 मिनट। आराम से चलाई जाएगी बाइक, कोई टेंशन नहीं है। लंबा रूट है, आराम से चलाएंगे बाइक को। गूगल से एक नोटिफिकेशन आता हुआ कि भाई ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, और रियलिटी में ट्रैफिक कुछ ज़्यादा ही है। ये थोड़ा बहुत नहीं, बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। तो फाइनली हम लोग गाज़ियाबाद के अंदर एंट्री कर चुके हैं। और गाज़ियाबाद में यार एक काफ़ी अच्छी चीज़ मिली कि लास्ट 2 सालों के अंदर गाज़ियाबाद के अंदर ना इतना इम्प्रूवमेंट हुआ है हद से ज़्यादा। जैसे मेट्रो लाइन चल चुकी है और यहाँ के रोड यार पहले से ज़्यादा बेटर है। पहले क्या था कि यार हम लोग यहाँ पर रात में ट्रैवल नहीं कर सकते थे, अब हमें कोई बिना दिक्कत हम लोग रात में भी ट्रैवल कर सकते हैं इस रोड पर। तो यार ये चीज़ बहुत अच्छी लगी मुझे। अभी हमारा जो ट्रैवल टाइम रह गया वो है 1 घंटे 23 मिनट का रास्ता है अभी में हमारा। तो अभी हमें लगेगा थोड़ा सा टाइम और बुलंदशहर पहुंचने में। जब तक मे भी हो सकता है कि काफ़ी अच्छे आपको सीन्स मिले देखने के लिए। जैसे इंडिपेंडेंस डे के लिए ये देखिए फ्लैग्स की डेकोरेशन हो रही है।
फाइनली हम लोग आ चुके हैं सिकंदराबाद के अंदर, एंट्री कर चुके हैं अपनी। और खाना इतना मस्त चल रहा है यार मेरा। तेरे रंग ने यार दाते तेरे रंग ने यार तेरे रंग ने यार तेरे रंग ने यार। हमें जाना बिल्कुल सीधा सीधा, नाक की सीध में चलते जाएंगे। ये खान साहब को देखिए बिल्कुल चौड़ में चल रहे हैं यार। उनको कोई मतलब ही नहीं है कि साला कोई आगे आए या मरे। नहीं यार, ये लोग बहुत गलत करते हैं कि आप बिना किसी की टेंशन लिए आप वीडियो में कूद रहे जा रहे हैं। ये चीज़ बहुत ज़्यादा गलत है। आई एम रियली अगेंस्ट ऑफ दिस।